रैप कराने। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। आज मैक्स जा रही है रैप होने। जो हम इतने टाइम से प्लान कर रहे थे, सोच रहे थे, बट वो एग्जीक्यूट नहीं हो पाया। तो फाइनली इतने टाइम बाद और काफ़ी सारे डिज़ाइंस सोचने समझने के बाद भाई, एक तो मैं बहुत बहुत टाइम बाद बाइक चला रहा हूँ तो बड़ा मजा आ रहा है। वाओ भाई, इसकी आवाज कसम से यार। तो